दोस्तों वीडियो लास्ट तक सुनो, देखना। मैं तुमसे अब शादी नहीं कर सकती हूँ क्यों? क्योंकि मेरे पापा नहीं ये मान लड़की रहे। से ब्रेकअप करके जा रही चल है भाई। बेटी। सब चलेगा भाई गाड़ी वगैरह। एक सेकंड, ये गाड़ी तो मैंने तुम लोगों को गिफ्ट की थी। कोई बात नहीं बेटी, कैब बुक कर लेते हैं अपन। चल। एक सेकंड, ये फोन भी मैंने ही तुमको गिफ्ट किया था। फोन भी गिफ्ट में दिया था। चल बेटी, अपन पैदल चलेंगे। एक मिनट, 1 मिनट रुको। ये जूते भी मैंने गिफ्ट किए थे आपके बर्थडे पे। बेटी, जीवन में तूने खुद का कुछ खरीदा है कि नहीं? इधर फंसा दिया भाई। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब